यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके ले रहा हूँ डोकोमो का फ़ोन। इसको आज हम डिसेंबल करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं। मैं इसका मॉडल चेक करवा देता हूँ आपको। ये SH06 है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने इसके ये ड्राइवर खोल लेने। ड्राइवर खोलने के बाद आपको मैं सबसे पहले फ्रंट साइड से ट्राई करता हूँ, क्योंकि लग यही रहा है कि ये फ्रंट साइड से खुलेगा। तो इसके लिए आपको एक हीटर गन चाहिए। हीट कर लीजिए फ़ोन को। सबसे पहले ज़्यादा हीट नहीं करना इसका, क्योंकि इसका ये यूनिट है ये LED है, नहीं है, LCD यूनिट है। उसके बाद आपने ऐसे कार्ड एक ले लेना, एक्सरे कार्ड। उसके बाद आपने इसे ऐसे ऐसे आहिस्ता आहिस्ता से वो करना है। जी, मैंने हीट कर लिया था। उसके बाद आपके सामने ये ओपन हो चुका है। फ्रंट साइड इसके ओपन हो चुकी है। ये आपके सामने नीचे इसके कोई ड्राइवर वगैरह नहीं है। इसका मतलब ये है कि ये बैक साइड से ही ओपन होगा, बैक साइड से डिसेंबल होगा। आपने इसका ये एंटीना निकाल लेना है। उसके बाद आपको एक ओपनर की ज़रूरत होगी। ओपनर ले लें। उसके बाद इसके लॉक्स हैं और नीचे काफ़ी सख्त गम लगी हुई है, काफ़ी फुली टाइट है ये। फुली टाइट वो आपके सामने गम है। ये आपके सामने ओपन हो चुका है। ये इसका रिंगर है। ये इधर सारी गम लगी हुई है इसकी, काफ़ी टाइट। ये इसका GPS का एंटीना है। यहाँ पे सिम कार्ड हैं। ये इसका माइक है इसका, और ये बैटरी, और ये इसकी बैक चिप है। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ये इसका पावर बटन है। लॉक्स काफ़ी ज़्यादा टाइट हैं इसके। कोशिश कीजिए इसको एहतियात से ओपन कीजिए, क्योंकि ये आपके सामने कोई भी ड्राइवर नहीं है इसमें। क्योंकि जब दोबारा आप इसको फिट करेंगे तो कम्प्लीटली सही तरह से फिट नहीं होगा। तो बेहतर यही है कि आप एहतियात से ओपन करें इसे। बी केयरफुल। नीचे भी कम लगी हुई है, ये आपके सामने है।
ये आपके सामने इसमें भी गम लगी हुई है काफ़ी टाइट किस्म की। ये इसकी स्ट्रिप है, मेमोरी कार्ड और उसकी जैकेट की सिम जैकेट की। ये जीपीएस कैंटीन है और ये सिग्नल कैंटीन है। इसके नीचे आईसी वगैरह लगे हुए हैं। ये देखिए आपके सामने कॉल का आईसी लगा हुआ है इस पे। ये आपके सामने सैमसंग की चिप लगी हुई है और नीचे कॉलकम है। ये इसका यूएसबी आईसी है, ये इसका फ्लैश आईसी है और ये पावर है। ये जीपीआरएस की चिप है मे बी। ये फ्लैश लाइट काफ़ी अच्छा फ़ोन बनाया है डोकोमो ने। फ़ोन की बैटरी निकाल लीजिए। ये डिटेक्टर है इसका। ये जो बैक स्ट्रिप का अगर मसला आ रहा है आपका तो इन दो पॉइंट को शॉर्ट कर लीजिए। एक ऑप्शन आता रहता है बार बार, अगर आपके फ़ोन में आ रहा है तो इसको डिटेक्ट कर लीजिए इन दो पॉइंट्स को। जैसे ही ये स्ट्रिप लगती है ना, ये दो पॉइंट्स रखे हैं इन्होंने, ये खुद ब खुद पीछे हो जाते हैं और पॉइंट शॉर्ट हो जाते हैं। तो ये डिटेक्ट कर लेता है कि ये चिप लगी हुई है। ये आपके सामने ये दो फ़ोन कम्प्लीटली डिसेंबल हो चुका है। इसको बूट करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है, किसी भी डिवाइस में ये सपोर्टेड नहीं है क्योंकि ये बूट ही नहीं होते फ़ोन। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो थैंक्स फॉर वाचिंग। और हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को। थैंक्स फॉर वाचिंग। ये फ़ोन डिसेंबल हो चुका है कम्प्लीटली। थैंक्स फॉर